अस्सलामुअलैकुम। आज की जो मेरी वीडियो है वो मेरे पास एक सिस्टम आया हुआ है जिसका मॉडल है डेल T3400। तो ये मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये सिस्टम है और प्रॉब्लम क्या आ रही है मुझे इसमें कि अब मैंने इसके ड्राइवर्स वगैरह भी इंस्टॉल कर दिए थे, लेकिन उसके बावजूद जो है वो यहाँ पे ये क्रॉस बना आ रहा है। तो अब इसका एक वे तो ये बनता था कि मैं इसको ड्राइवर जो है उसके चेक करूं। तो मैंने इसके यहाँ पे आके इसकी प्रॉपर्टी में आता हूँ और प्रॉपर्टीज़ में आके मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ डिवाइस मैनेजर में, और फिर यहाँ पे आके जब मैं इसके साउंड ड्राइवर चेक करता हूँ तो यहाँ इसके साउंड ड्राइवर भी ठीक नज़र आ रहे हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसके ड्राइवर्स उड़ा के इसके ड्राइवर जो हैं वो दोबारा से मैं इंस्टॉल करता हूँ और फिर देखते हैं। पहले मैं इनको अनइंस्टॉल कर लूँगा और मैं ड्राइवर्स को बारी बारी अनइंस्टॉल कर रहा हूँ ताकि ये इंस्टॉल करना है इसको अनइंस्टॉल और अनइंस्टॉल। या अनइंस्टॉल हो चुके हैं। अब मैं इसको इस पर रिफ्रेश के बटन क्लिक करता हूँ तो ये मेरे यहाँ पे दे रहा है इंस्टॉलिंग डिवाइस सॉफ्टवेयर, और वहाँ पे वो ऑटो जो है वो इसको डिटेक्ट कर रहा है। तो यहाँ ये कह रहा है कि योर डिवाइस वाले ठीक है जी, अच्छा योर डिवाइस इज़ रेडी टू यूज़। तो इसने ये दे दिया, लेकिन अभी तक यहाँ पे इसने तो ये मेरा क्या कहते हैं वॉल्यूम था, इस पर क्लिक करता हूँ तो ये यहाँ पे मुझे प्रॉब्लम दे रहा है। तो इसका एक हल जो आसान हल है वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको प्रॉब्लम दे रहा है तो मे भी हो सकता है कि इसके इस जैक में प्रॉब्लम हो। ये जो जैक है इसका, ठीक है, इसमें प्रॉब्लम हो सकती है। आप इसको चेक कीजिए, इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। अगर इस जैक में प्रॉब्लम नहीं है और आपने इसको प्रॉपर चेक कर लिया, ठीक है, और बैक साइड पे जो है वो भी चेक कर लिया, तो फिर आपने क्या करना है, आपने एक डिवाइस लेनी है जिसके आगे USB लगी हुई है और आपके पास इसमें दो ऑप्शन होती हैं, माइक की भी और साउंड की भी। तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और एक तो इसका ये एक हल है इसका, मैं इसको यहाँ पे उतार के इसको यहाँ पे लगाता हूँ। मतलब इसको पहले मैं आपको चेक करवा देता हूँ। अभी तो ये साउंड नहीं देगा, जब मैं इस पर ये लगा के कुछ भी तो ये साउंड आ रहा है। आप देखें, अब यहाँ पे इसने ये शो कर दिया मुझे, ठीक है। अगर आपको साउंड में प्रॉब्लम आ रही है, मसला आ रहा है, ठीक है, तो आप ये काम कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे कुछ भी और यहाँ पे लगा के चेक करता हूँ, आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखें, ये आवाज़ आ रही है आपको, ये देखें, यहाँ पे आवाज़ सही आ रही है। मैंने आवाज़ ऊपर करके और नीचे करके भी चेक करवा दिया आपको। ये देखें, मिक्सर में आता हूँ, ये सही आ रहा है। ये मैंने आपको वॉल्यूम चेक करवा दिया इसका। और ये ऐसी होती है इसकी पैकिंग, USB साउंड अडाप्टर 7.1 चैनल। ये आपको मार्केट से इजीली मिल जाएगा, 250-300 में आपको मिलना चाहिए। तो ये चीज़ आपको मिलेगी। मैं ये आप स्पेसिफिकेशन आपको शो कर देता हूँ इसकी, ठीक है। और ये ऐसा होगा, तो आपने जो है ये परचेज़ कर लेना है। ये देखिए मैंने यहाँ सिस्टम के साथ अटैच कर दिया है और उसके साथ ये लाइट भी बड़ी प्यारी लग रही है इसकी। तो ये आपका सबसे बेस्ट वे है, फिर इसके ज़रिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।